क्या आप भी ड्राई कफ़ की समस्या से परेशान हैं? यदि ड्राई कफ़ है, यदि खांसी है, तो आज हम आपके लिए बहुत ही सरल उपचार लेकर आए हैं। ड्राई कफ़ के लिए आप जो उपचार कर सकते हैं वह आपके घरों में, आपके किचन में आपको जो सामग्री है, आप इसके द्वारा आप अपने ड्राई कफ़ को ठीक कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले एक छोटी सी जानकारी, जो आप ड्राई कफ़ से यदि परेशान हैं, ड्राई कफ़ बहुत समय से यदि आपको पीछा कर रहा है, बहुत समय से आप परेशान हैं, इसका मतलब है यदि आपको ड्राई कफ़ है तो इसका मतलब है जो आपके लंग्स में कहीं ना कहीं कफ़ जमा हुआ है जो कि बाहर नहीं आ रहा है। कफ़ जो जमा है वह बाहर आना चाहिए, और यदि वह नहीं निकल रहा है तो फिर यह जो है सो आपको ड्राई कफ़, इसके वजह से यह आपको इरिटेट करेगा और बार बार आपके गले में खराश होगी, आपको लेटने से खांसी होएगी, आपको ज़्यादा चलने से, बोलने से यह जो है सो ड्राई कफ़ आपको परेशान करेगा। इसके लिए आप अपने घर में, अपने किचन में इसका इलाज है, आप इसके द्वारा आप इसे ठीक कर सकते हैं। इसको ठीक करने के लिए आपको 3-4 चीज़ें करनी है, जिससे आप देखेंगे आपका जो ड्राई कफ़ है वह बिल्कुल ठीक हो जाएगा। सबसे पहले आप 1 चम्मच तुलसी का रस लें, 1 चम्मच अदरक का रस लें, और इसमें 1 चम्मच हनी मिलाकर आप इसे दिन में 2 टाइम, सुबह और शाम, आप इसका सेवन करें। इससे आपको ड्राई कफ़ की जो समस्या है वह ठीक हो जाएगी। इसके बाद आप और भी इसके लिए कर सकते हैं। आप 1 चम्मच मेथी का दाना लें, मेथी सीड्स 1 चम्मच लें, और 3 कप पानी लें। 3 कप पानी में 1 चम्मच मेथी का दाना डालकर आप इसे अच्छी तरह से बॉईल करें। जब 3 कप पानी जब 1 कप रह जाए तो आप इसे छानकर और गरम गरम चाय के जैसे आप सिप लेकर इसे पिएं। सुबह में और रात में सोने से पहले आप इसका सेवन करें। इससे आपको ड्राई कफ़ की जो समस्या है वह ठीक हो जाएगी। आप इसका सेवन करें। इसके अलावा आप और भी ड्राई कफ़ के लिए, यदि आपको गले में इरिटेशन है, गला में दर्द हो रही है, तो आप इसके लिए कर सकते हैं। जो आप बड़ी इलायची आप ले लें, एक थोड़ा सा सिनेमन ले लें, सिनेमन और थोड़ी बड़ी इलायची, और 1 या 2 लौंग ले लें, और इसको आप कूट दें, और इसके साथ लौंग ले लें, और इसके बाद थोड़ा सा 2-3 काली मिर्ची ले लें, और इसे कूट कर 2 कप पानी में डालकर इसे अच्छी तरह से बॉईल कर लें। बॉईल करने के बाद जब पानी आधा रह जाए तो इसे आप छानकर गरम गरम चाय के जैसे इसे पी लें। इससे भी आपका जो ड्राई कफ़ है वह ठीक हो जाएगा। तो आप इसका सेवन करें। इसके अलावा कभी ऐसा होता है जब आपके गले में इरिटेशन हो रहा है, आप बात कर रहे हैं किसी से, फिर आपका जो है सो गला इरिटेट हो रहा है, आपको खांसी आने लगती है, तो उस समय आपको पानी पीना पड़ता है या कुछ इस तरह से। तो आप उस समय के लिए क्या करें,
आप अपने मुंह में छोटा सा टुकड़ा अदरक का रखें। छोटा सा टुकड़ा अदरक का आप अपने मुंह में रखें और इसे चूसें। इससे आपको ड्राई कॉफ नहीं होएगी, गले में इरिटेशन नहीं होएगा। इसके अलावा आप कर सकते हैं, जो आप 1 चम्मच पान का और शाम दिन में 2 टाइम इसका सेवन करते हैं, तो इसमें आपको पुराना से पुराना जो ड्राई कॉफ है वह भी ठीक हो जाएगा, या फिर नया जो सर्दी जुकाम वाली कॉफ है वह भी ठीक हो जाएगा। और यदि बरसों पुराना आस्थमा का प्रॉब्लम है, यदि आपको आस्थमा की शिकायत है, प्रॉब्लम है, तो आप इसको यदि आप सेवन करते हैं, इस रस को 1 चम्मच पान के पत्ते का रस, 1 चम्मच तुलसी के पत्ते का रस और आधा चम्मच शहद, यदि आप इसे मिला करके इसका सेवन करते हैं तो आपको आस्थमा और ड्राई कॉफ की जो प्रॉब्लम है वह ठीक हो जाएगा। यह आप कुछ दिनों तक सुबह और शाम इसका सेवन करें। और यह यदि आप सेवन करते हैं, इसमें जो आपके अंदर लंग्स में जो बलगम जमी हुई है वह बलगम भी बाहर आ जाएगा। आपका लंग्स काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। लंग्स में जो है सो जो भी बलगम है, लंग्स यदि आपका ठीक से पंप नहीं कर पा रहा है तो आपका लंग्स एक्टिवेट हो जाएगा, लंग्स में ताकत आ जाएगी। तो आप इसे कुछ दिनों तक इसका सेवन करें, इससे आपका आस्थमा भी ठीक हो जाएगा और ड्राई कॉफ की भी जो समस्या है वह भी ठीक हो जाएगी। इसके बाद इसके साथ आप एक चीज़ और कर सकते हैं। 1 चम्मच सौंफ में 5-10 दाना इलायची का मिला लें और इसको धीरे धीरे अपने मुंह में रखें और इसे धीरे धीरे चूसते रहें और इसको चबाकर इसको चूसते रहें। यदि आप इसको मुंह में रख कर के इसको चूसते रहेंगे तो जो आपको गले में इरिटेशन हो रही है, गले में दर्द हो रही है और खांसी आ रही है, ड्राई कॉफ जो है, तो आपको इसमें बहुत ही ज़्यादा आराम मिलेगा। आप इसका सेवन करें, यह आपके लिए बहुत ही उपयोगी है और इसके सेवन से आपका ड्राई कॉफ बिल्कुल ठीक हो जाएगा। प्रयोग करें। धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में। आपने हमारे इस जानकारी को ध्यानपूर्वक सुना, इसके लिए आप सबों को प्रणाम। यदि आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने मित्रों में शेयर करें और कमेंट करें।